हमारे पास है 15 प्रो। बैक ग्लास पूरी तरीके से हो चुका है डैमेज। बैक ग्लास डैमेज होने के कारण कैमरे की डस्ट करेंगे क्लीन। इसके अंदर डालेंगे हम बेस्ट क्वालिटी का ओजी बैक पैनल, वायरलेस रिंग, प्रॉपर वर्किंग होने वाली है हमारे पैनल में। लगने के बाद बिल्कुल पता नहीं चलेगा। इसे करेंगे हम एकदम सील पैक, पेटी पैक। वाले रिम्मा की जो घूम रही है गुड्डी पूरी, जॉर्डन की पैंटा गला जच रही है हुड्डी पूरी, आंख से कारे मारा फौजी की जो बाल छोटे मुछ गोल दाढ़ी छोटी जच रही है ठोडी पूरी ओके है गाने गावे टेस्टा पे। आज की डेट में छोरा सबके स्टेटसा पे, आज की डेट में छोरा, आज की डेट में छोरा सबके स्टेटसा पे। दान कर फोटो लेके पंदे को नहीं मीडिया पे, चोटियां है छुनी पर बैठे वाले सीढ़ियां पे।